जब माँ और बच्चे आपस में कुछ काम कर रहे थे, तभी उधर से एक गाड़ी आती है और गाड़ी में से एक किडनैपर निकलता है और किडनैपर बच्चे और माँ को पीटता है और बच्चे की माँ को किडनैप कर लेता है। उसके बाद बच्चे को होश आता है। तब बच्चा अपने पापा आयरन मैन को बुलाता है, लेकिन आगे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। तब आयरन मैन आता है और सभी किडनैपर को गोली मार देता है और बच्चे की माँ को बचा लेता है।